सब्सक्राइब करें न्यूज 89 चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें सबसे तेज सबसे पहले खबरें देखने के लिए। धन्यवाद। आज राजपुरा की नई अनाज मंडी में डायरेक्टर खेतीबाड़ी व किसान भलाई विभाग की अगुवाई में फसलों संबंधी विशाल किसान मेला व किसान सिखलाई कैंप का आयोजन किया गया। इस किसान मेले का उद्घाटन राजपुरा के विधायक सरदार हरदयाल सिंह कंबोज व पंजाब खेतीबाड़ी विभाग के डायरेक्टर डॉक्टर जसबीर सिंह बैंस ने अपने कर कमलों से किया, जबकि किसान मेले की प्रधानगी राजपुरा के एसडीएम श्री संजीव कुमार द्वारा की गई। सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि किसान मेले में खेतीबाड़ी से जुड़े व किसानों को आने वाले समय में खेतीबाड़ी में इस्तेमाल होने वाले नए नए बीजों व उपकरणों के लगे स्टालों के बारे में, जिसमें खेतीबाड़ी से जुड़ी नई नई तकनीकों के बारे में यहां किसानों को जानकारी दी गई। व इस मेले में सबसे चर्चित पैडी चोपर किसानों के लिए खींच का केंद्र रहा। तो आइए आपको लेकर चलते हैं किसान मेले में लगे स्टालों पर। वह यह मेला किसानों को कैसा लगा, बात करते हैं मौके पर मौजूद कुछ किसानों से। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹੈ ਜੀ। ਪਿੰਡ ਮੇਰਾ ਕੁੱਥਾ ਗੇੜੀਏ, ਤਹਿਸੀਲ ਰਾਜਪੁਰਾ ਜੀ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪਟਿਆਲਾ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਇਹੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਹਰ 6 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਇਹ ਮੇਲਾ ਲੱਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ, ਤਾਂ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਨਵੀਂ ਤੋਂ ਨਵੀਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲ ਸਕੇ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜੀ ਆਪਣੇ ਖੇਤ 'ਚ ਉਹੀ ਬੀਜ ਨਾਲ ਜਾਂ ਦਵਾਈ ਹੈ ਕੋਈ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਦਵਾਈ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਜੀ, ਅਮਕੀਰਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਦਵਾਈ ਹੈ ਜੀ, ਬੀ ਏ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਜਾਂ ਹੋਰ ਸਹਿਜ ਵਾਲੇ ਧੰਦਾ ਜੀ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਹੈਗਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜੀ, ਉਹਦੇ ਮੁਕਾਬਲ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਅੱਗੇ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਤੋਰ ਸਕੀਏ ਜੀ। ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਮੇਲਾ ਲੱਗਿਆ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਲਾਇਆ ਵਾ, ਔਰ ਕੀ ਸੁਵਿਧਾਵਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ? ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਜੀ ਆ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਜਿਵੇਂ ਮੇਲਾ ਇਹਦੇ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜੀ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਏਰੀਏ ਦੇ ਇੱਥੇ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਦੇ ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆ ਜੀ ਸਾਰੇ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਹਾਸਲ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਹਰ ਇੱਕ ਧੰਦਾ ਆਪਣੇ ਘਰੇ ਤੋਰ ਸਕਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਹਿਦ ਮੱਖੀ ਹੋ ਗਈ ਜਾਂ ਔਰਗੈਨਿਕ ਖੇਤੀ ਹੋ ਗਈ ਕਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਤਿਆਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਮਸ਼ਰੂਮ ਹੋ ਗਈ ਜਾਂ ਖੁੱਬਾ ਦਾ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, ਇਹ ਤਿਆਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜੀ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਜੀ ਮਿਲ ਰਿਹਾ। ਔਰ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਕੀ ਸੁਵਿਧਾਵਾਂ ਮਿਲਣਗੀਆਂ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਉਰੇ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਰੇ ਉਪਰਾਲਾ ਕਰਕੇ ਐਡਾ ਬੜਾ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣ ਬਾਰੇ ਵੀ ਕਿਹੜੀ ਨਵੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹਦਾ ਕਿਵੇਂ ਜੀਰੀ ਦੇ ਬੀਜ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋਧ ਬਾਰੇ, ਦਵਾਈਆਂ ਬਾਰੇ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਵਾਈ ਪਾਣੀ ਹੈ, ਹਰੇਕ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹਰੇਕ ਨੇ ਆਪਣੀ ਸਟਾਲਾਂ ਲਾਈਆਂ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੈ, ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਦਾ ਮਸਲਾ ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਖੇਤੀ ਵਿਭਾਗ ਨੂੰ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪਿੱਛੇ ਸਾਨੂੰ ਦਵਾਈਆਂ ਮਿਲੀਆਂ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਟਾ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਕੋਈ ਦੇਖਣ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਕਬਾੜ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਸੀਗੀ ਜੀ, ਸਪਰੇਆ ਕਰੀਆਂ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਦਵਾਈਆਂ, ਰੀਜੈਂਟ ਤੱਕ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਟੌਪ ਦੀ ਦਵਾਈ ਮੰਨੀ ਗਈ ਹੈ, ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਕਬਾੜ ਵਾਲੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਕਾਫੀ ਮੰਨੀ ਗਈ ਹੈ ਵਗੈਰਾ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਰਿਜ਼ਲਟ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਮਹਿਕਮੇ ਨੂੰ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਥੱਲੇ ਕਰਜ਼ੇ ਥੱਲੇ ਦੱਬਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਹੁਣ ਹਰੇਕ ਕੰਪਨੀ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਵਧੀਆ ਦਵਾਈਆਂ ਦੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਰਿਜ਼ਲਟ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਖਾਸ ਕੋਈ ਵਧੀਆ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਪਰਾਲੀ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਰਾਲੀ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਅੱਗ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣ ਦੇਣੀ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਹੀ ਮਹਿਕਮੇ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਸਾਇਟੀਆਂ ਕੁਛ ਆ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਦਈਆਂ ਜਾਣ,
किसान जागरूक कराया जाए ताकि मशीन जी पराली अग ना लाइए असी तो सूचना कुछ रिजल्ट तो मिली क्योंकि अग नहीं लाऊगा किसान का जो प्रोपर मशीन खेतीबाड़ी विभाग ने या महकमे ने देनिया वो साढ़े सोसायटियाँ उपलब्ध करावे ताकि जिमीदारों को पूरा पूरा लाभ मिले। ठीक है जी अपने खेतीबाड़ी महकमे का जी जिन्होंने इन्ना व्डे पद्धर से इस मेले में लाया है जी की सीखने मिल रहा जी उरे सीखने इतने बहुत कुछ मिल रहा जी। हाँ जी नवी तकनीक मिल रही है जी नवी दवाइया बारे जो नवी प्रोसैस होंगी और मिल रही है जी। इस मौके पर किसान मेले में बतौर मुख्य मेहमान के तौर पर पहुंचे हलका विधायक राजपुरा सरदार हरदयाल सिंह कंबोज व पंजाब खेतीबाड़ी विभाग के डायरेक्टर डॉक्टर जसबीर सिंह बैंस व उक्त मेले की प्रधानगी कर रहे राजपुरा के SDM श्री संजीव कुमार से न्यूज 89 ने विशेष तौर पर बातचीत की। नवी जानकारी दे दी कि अपने नवी फसल उत्ते पंजाब सरकार का डायवर्सीफिकेशन के उत्ते बहुत ही ज़्यादा पहल करती है कि इस करके जिहड़ा खेतीबाड़ी महकमा है उसके राही किसानों को जागरूक करने के लिए जिहड़ा एक कैंप है मेरे हल्के राजपुरा विखे दिखाया गया है साडे मिस्टर बैंस जिहड़े डायरैक्टर ने पंजाब के एग्रीकल्चर के वह भी इतने आए हैं साडी सारी टीम भी इतने है पूरे इलाके के किसान जिले के किसान इतने आ जाते मैं अपने वालों इन्हों मैं ऐ भी कहना हाँ जो भी इन्होंने प्रोग्राम इलाके मतलब उलीकिया किसानों के लिए उसको असं कोशिश करा घर करने कणक की आमद की गल करिए राजपुरा पहल कदमी कर रहा है की प्रबंध किए जा रहे कणक की सरकार वालों साढ़े पूरे जोड़े प्रबंध रहे तो पंजाब सरकार वालों बहुत ज़्यादा प्रबंध ने राजपुरे जोड़ा अनाज मंडी है ये भी कुछ दिन पहला मैं मीटिंग की थी चाहे वह मार्केट कमेटी वालों हो बाकी एजेंसियों के वालों हो बहुत बड़े पैमाने पर जी अभी पूरी तैयारी के लिए किसी भी एक भी किसान को एक दिन भी किसी एक घंटे लिए भी प्रॉब्लम नहीं आती। हाँ साहब गल करिए कैबिनेट विस्तार की कई खबर आ रही है तो भी झंडे की कार मिलने वाली है CM साहब के वो है मैं ये लिए कोई गलती करती सू जो भी उनका फैसला है। ठीक है धन्यवाद जी। डायरेक्टर एग्रीकल्चर पंजाब अज असी राजपुरे के जिला पद्धर का किसान सप्लाई कैंप लगा रहे हैं तो ये साडा मेन मकसद हों कि किसानों जो टेक्नोलॉजी चाहे जी वर्ल्ड लैवल से हो चुकी है चाहे अपने इंडिया लैवल से या भारत यूनिवर्सिटी लैवल से या साड़ी अपनी पंजाब खेतीबाड़ी यूनिवर्सिटी है उत्थे जो टेक्नोलॉजी विकसित हो चुकी है उसकी सारी नॉलेज असी किसानों तक पहुँचाने का साडा मेन जरिया होंगे जी ताकि किसान अपनी समस्या इतने दस सकते हैं उन्होंने रूप टू होकर साढ़े जो साइंसदान ने जो साडे यूनिवर्सिटी अपने महकमे के एक्सपर्ट ने जो उन्हों प्रॉब्लम अभी सुनते हैं तो उन्होंने अपनी असी जो नवी टेक्नोलॉजी वो बारे दसा जा सर उरे जो अज किसान मेले चाहे हो किस तरह का लगे तुम स्टॉल्स भी चैक किए हैं किस तरह प्रोग्राम स्टॉल लगाइया ने किसानों सप्लाई देने बहुत ही साढ़े एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का वेल अच्छी ही पहल करती है जिद किसानों सप्लाई मिलेगी तो वक् वन संबंधा वाल जाने सहायक धंधे अपनाने उत्साह करने ही कैंप लगाया जाता है। इस मौके पर हलका विधायक सरदार हरदयाल सिंह कंबोज के साथ ब्लॉक कांग्रेस प्रधान व नगर कौंसल के नए चुने गए प्रधान श्री नरेंद्र शास्त्री लोक भलाई ट्रस्ट के प्रधान व सीनियर कांग्रेसी नेता जगदीश कुमार जग्गा एडवोकेट राकेश मेहता योगेश गोल्डी ब्लॉक कांग्रेस देहाती के प्रधान बलदेव सिंह गद्दोमाजरा मंडी के सेक्रेटरी सरदार GP सिंह व बड़ी संख्या में किसानों ने इस मेले में शिरकत की। राजपुरा से कैमरामैन ललित कुमार के साथ मीडिया पर्सन संदीप चौधरी दिनेश सचदेवा न्यूज 89। सब्सक्राइब करें न्यूज 89 चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें सबसे तेज सबसे पहले खबरें देखने के लिए धन्यवाद।